दोस्तों, ये लड़की अपनी माँ से जिद करती है कि घर की दीवारों में अपनी तस्वीर छपने के लिए। तस्वीर नहीं बनाएगा तो कॉलेज नहीं जाएगा। यह सुनकर लड़की का मम्मी तस्वीर बनाने के लिए सब पदार्थ इकट्ठा करते हैं और तस्वीर बनाने के लिए लग जाता है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, लड़की का मम्मी तस्वीर छाप पाएंगे कि नहीं? यह तस्वीर पूरा छपने से पहले आप कमेंट करके बता दो। देखते हैं किसका दिमाग सबसे तेज है। और दोस्तों, लास्ट में इस लड़की का मम्मी कुछ ऐसा तस्वीर बनाता है जो देखने के बाद आपका होश उड़ जाएगा। और दोस्तों, वीडियो का लास्ट पार्ट नहीं देखोगे तो लड़की का मम्मी की कितना टैलेंट है वो पता नहीं कर पाओगे। लेकिन उससे पहले अपनी मम्मी से सबसे ज्यादा प्यार करती हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों, आप देख सकती हो लड़की का मम्मी कितना अच्छा तस्वीर बनाया, सिर्फ लड़की का ख्वाहिश पूरा करने के लिए।